हेलो स्टूडेंट्स, टुडे आई हैव ब्रॉट अल्फाबेट विथ साउंड्स एंड दिस वीडियो आई हैव मेड बिकॉज आई कम टू नो दैट देयर आर सो मेनी पेरेंट्स दोज़ हू फेस डिफिकल्टी इन प्रोनंसिएशन पार्ट. मेनी ऑफ यू हैव आस्क्ड मी, रिक्वेस्टेड मी, मैम प्लीज हेल्प अस सो दैट वी कैन मेक आवर वर्ड स्पेल एनी वर्ड करेक्टली और वी कैन इम्प्रूव देयर प्रोनंसिएशन. सो कीपिंग दैट इन माइंड, टुडे your Vijaya ma'am has brought alphabet with sound so that you can use these alphabet with correct sound, with correct pronunciation. Now, the person who has done master degree in MA or more than that, for them, they have a very, you can say, minute details of sound. But today's video I have made for common person, for students. So, though I also know that there are 26 letters and there are 44 sounds, but today we are going to do these alphabet with correct sounds, keeping common people in mind, right? So that I am going to make you understand with your point of view. हम लोग हिंदी भाषा का मदद लेंगे और इंग्लिश को सीखने की या समझने की कोशिश करते हैं. और हम जनरली बात करते हैं कि इन अल्फाबेट का क्या साउंड होता है और हम जब वो वर्ड में वो अल्फाबेट हो तो हम किस साउंड के साथ उसको प्रोनाउंस करें, राइट? सो हमारा जो फर्स्ट अल्फाबेट है दैट्स ए, दिस इज ए. नाउ ए के थ्री साउंड्स होती हैं, अ, आ एंड ए, राइट? अ, आ एंड ए. फॉर एग्जांपल एप्पल, aunt, arm and fat. So here it is arm, a sound. Here it's aunt, again a sound. Here it's apple, a sound. Fat, a sound. So alphabet A has three sounds, right? Next, B. B alphabet has sound b. You have to close your both lips, b. Now, com, big, bat, rib, tab. Now, in all these words, there is ba. Ba of Hindi you can see in these words. So, English alphabet B has sound ba. Next, C. Alphabet C has again three sounds. So, ka, sa, cha. For example, cat, cake, sight, city, cheap. Now see, in these words, you can see ka, sa, and cha. So, alphabet C has three sounds. K, S, and CH. Next, D. Alphabet D. D. Alphabet D, D. See, doll, dog, drum, dig, lady, bad. So, in these words, you can see there is Hindi da in every word. So, doll, dog, drum, dig, lady and bad. Alphabet E. Alphabet E again has two sound, A and E. Hindi mein jo E hota hai, choti E, uski sound. Aur yehi sound E की होगी, E की साउंड में, E अल्फाबेट में अ का साउंड होगा और E का, जैसे egg, ear, eel, बड़ी E भी होती है, pet, net, right? So alphabet E has three sound, A, E and E. Next, F,
alphabet fa. Fa. Your upper teeth should touch your lips. Fa. So, fish. Fit. Fan. Life. Knife. So, in these words, wherever F is there, you can see Hindi vyanjan F is also there, right? So, English alphabet F sound is fa. Fa. Next word, G. Next alphabet, G. So, alphabet G again has two sounds. G and J. G and J. See, gun, game, gem, great, giant. So, alphabet G has two sounds, G and J. Okay, students? So, this way, all alphabet has sounds. So, similarly, next alphabet, we'll see what their sound is. So, next alphabet is H. And the alphabet H has sound H. H. So, hut, hip, hen, hen. So in these words, wherever H is there, so Hindi ka jo word hai H, uski sound hai. So alphabet H ka sound hai H. I. So I alphabet has sound E. Choti E. Or choti E ki matra. ठीक है छोटी ई या हम छोटी ई की मात्रा का साउंड इसको देंगे जैसे निप देखिए निप छोटी की मात्रा आई है निप इंक इंक किट किट सो अल्फाबेट आई की साउंड छोटी ई है या छोटी ई की मात्रा So, कहीं पर भी किसी वर्ड में अगर आई लेटर आएगा तो हमें वहां पे छोटी ई की मात्रा यूज करके उस वर्ड को प्रोनाउंस करना है जैसे आपके सामने किट इंक निप नाउ जे सो जे अल्फाबेट है साउंड ज ज सो जग जेट जीप जीप So, alphabet J has sound J. जैसे मैंने आपको बताया कि हर sound में हम बराखड़ी बच्चों ने करी होती है, उसमें जो हमारे स्वर होते हैं, हर स्वर की मात्रा होती है. जैसे मैं बात करती हूँ, अगर हमें क sound है, तो देखिए क, का, की, कु, कु, के, कई, को, काऊ, कंक So, हर अल्फाबेट का जो साउंड है उस साउंड में हम स्वर की सब मात्रा लगा सकते हैं लेकिन बेसिक साउंड जो है वो सेम रहेगी अब जैसे हम बात करते हैं क की सो के अल्फाबेट जो है स्टूडेंट्स के अल्फाबेट का साउंड है क फॉर एग्जांपल काइट लाइक कीप देखिए कीप Like and kite. So, K alphabet sound is K. Next, L. So, L alphabet sound is L. L. Lamp. Life. Hill. ये देखिए. अब ये जो हिंदी का वर्ड है ल आप देख यहाँ पे ल में ऐ की मात्रा है यहाँ पे ल में आ की मात्रा है ये सिंपल ल है ऊपर अगर हम क के बात करें यहाँ पे क में बड़ी की मात्रा है यहाँ पे न में छोटी की मात्रा है तो जो हमारा बेसिक साउंड है उसमें हर स्वर की मात्रा लग सकती है लेकिन बेसिक जो साउंड है वो हमें पता होना चाहिए नेक्स्ट आपका एम सो एम अल्फाबेट के साउंड है म म दोनों लिप्स को हम बंद करके म म राइट सो मैट मैट मंकी
मीट मॉ। अभी देखिए एम अल्फाबेट का साउंड है म म म। अभी यहां पे देखो मैं आई की मात्रा लग गया, मंकी म अंक की बिंदी लगी मंकी, मीट म पे बड़ी की मात्रा मीट मॉ, एम में ओ की मात्रा म पे मो, मॉप होता है पोचा। सो अल्फाबेट का हम बेसिक साउंड हमें ध्यान में रहना चाहिए और फिर वो हम वर्ड के हिसाब से उसमें थोड़े बहुत चेंजेस प्रोनंसिएशन में होते हैं। नेक्स्ट है आपका एन अल्फाबेट। एन अल्फाबेट का साउंड है न न न। देखिए नेट निप किन बिन। सो एन अल्फाबेट का साउंड है न। अब यहाँ पे न में आई की मात्रा लगे, नेट बना निप, यहाँ पे मैंने कहा जहां कहीं भी छोटे आई होगा तो वहां पे छोटे की मात्रा निप, किन अगेन आई है बट हमारा लास्ट यहाँ पे एन है तो एन की साउंड है न की साउंड है किन एंड बिन। सो अल्फाबेट एन हैज साउंड न। सो नाउ स्टूडेंट्स ओ अल्फाबेट हैज साउंड ओ, ऑरेंज आउल पॉट। सो हियर पॉट ओ साउंड, आउल ओ साउंड, ऑरेंज ओ साउंड। पी अल्फाबेट हैज साउंड प, पिग पेन पील पिट। सो पी अल्फाबेट हैज साउंड प, सो पिग देखिए आई है तो छोटा पी, पेन पील डबल ई है तो बड़ी की मात्रा आ जाएगी, पिट फिर आई है तो छोटी की मात्रा पिट। सिमिलरली नाउ क्यू। सो जो क्यू अल्फाबेट है उसको अधिकतर लोग क्यों बोलते हैं क्यों, सो क्यों इज रॉन्ग, करेक्ट प्रोनाउंसिएशन इज क्यू। एंड क्यू का जो साउंड है वो है आधा क और व, क्वा क्वा आधा क और व क्वा, क्वीन क्वीन आधा क व में बड़े की मात्रा, क्वीन क्वेल आधा क व में ए की मात्रा, क्वेल क्वाइट आधा क वा क्वाइट। सो क्यू जो आपका अल्फाबेट है उसका साउंड है आधा क और व, क्वा क्वा क्वाइट क्यूट क्वीन क्वेल लाइक दैट। नाउ आर, आर अल्फाबेट साउंड इज र, रैट रोप रिवर। देखिए सभी वर्ड्स में हिंदी का आर आपको नजर आ रहा है लेकिन अब यहाँ पे रैट है ए की मात्रा लग गई, रोप है ओ की मात्रा लग गई, रिवर है तो र में छोटे की मात्रा लग गई। सो आर अल्फाबेट का साउंड है र, राइट। नेक्स्ट एस। सो एस अल्फाबेट का साउंड है श एंड स, श शलगम स सड़क। सो एस अल्फाबेट का साउंड है स एंड श, सन शिप सीट। ये देखिए जहां कहीं पर भी आई अल्फाबेट होगा वहां पे आपको छोटी की मात्रा लगानी पड़ेगी, बोलने टाइम और लिखने टाइम। नेक्स्ट है टी। सो टी अल्फाबेट का साउंड है ट, ट टिप टाइगर टेन टेन, ए की साउंड लग जाएगी इसमें टेन। नाउ यू अल्फाबेट की दो साउंड है अ एंड य, यू अल्फाबेट की दो साउंड है अ और य। देखिए कैसे अम्ब्रेला अ, अम्ब्रेला अ, यूनिट य, यूनिट अर्ज अगेन अ, राइट यूजफुल अगेन यू। सो यू अल्फाबेट की दो साउंड है अ और य, अ और य। सो अगर आपका यू अल्फाबेट को बोलते समय आप अ यूज करेंगे तो आप उसके आगे आर्टिकल लगाइएगा एन, अगर आप
यू अल्फाबेट को कोई वर्ड जो कि यू से बिगिन हो रहा है और आप उसको प्रोनाउंस करते समय य के साउंड दे रहे हैं तो आप उसके आगे आर्टिकल लगाओ ए, जैसे यूनिवर्सिटी ए, यूजफुल ए, राइट। सो नेक्स्ट इज वी, वी अल्फाबेट साउंड इज व, वैन, वैट, वल्चर। सो हिंदी का जो व वर्ण है वो आपका जो है इंग्लिश अल्फाबेट वी का साउंड है। नेक्स्ट डब्लू, डब्लू अल्फाबेट का साउंड है व, फॉर एग्जांपल वॉच, वॉच, वाई, वेट, वे, ले। अब यहां पे जो हमारा ये वाई आया है तो अगर आपका सॉरी नॉट ले बिकॉज वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट वाई, इट्स लाइक वे, सो डब्ल्यू, सो डब्ल्यू इज देयर, सो व, वेट, व। सो इंग्लिश अल्फाबेट डब्ल्यू की जो साउंड है वो है व, राइट स्टूडेंट्स। नेक्स्ट है एक्स, एक्स अल्फाबेट, एक्स ए आधा क स, एक्स, एक्स रे, एक्स मस ट्री। नाउ वाई अल्फाबेट का साउंड, अगेन वाई अल्फाबेट के दो साउंड है य एंड ए। यहां पे हम बात कर सकते हैं जैसे वे, ले, रे। अब हम आपको बताते हैं, फॉर एग्जाम्पल हमारा जो वाई अल्फाबेट है इसकी दो साउंड है य एंड अ, ए, जैसे याक, या, यल, य, यर्न, य। सो इस शुरू के तीन वर्ड्स में वाई जो है उसको हम य कहके प्रोनाउंस कर रहे हैं, राइट, याक, यल एंड यर्न। यर्न का मतलब होता है छोटी सी दर्द भरी चीख, यर्न का मतलब होता है डिजायर। नाउ इस वर्ड में देखिए वे, ए की साउंड आ रही, ले, ए की साउंड आ रही, रे, ए की साउंड आ रही। सो अगर आपका वाई अल्फाबेट किसी वर्ड के एंड में है तो वहां पर वो ए की साउंड अपने लिए यूज करेगा, राइट। जैसे ये वर्ड्स है वे, ले, रे, वाई अल्फाबेट आया है लेकिन साउंड किसकी आई है, ए की। और अगर ये वर्ड के बिगिनिंग में है तो ये आपका य साउंड लेंगे, याक, यल, यर। सो बेटा लास्ट अल्फाबेट जेड, सो जेड अल्फाबेट की अगेन हमारे पास दो साउंड है ज एंड ज, ज एंड ज, ध्यान से देखिए ज, ज एंड ज। दिस इज जू, द प्लेस वेयर एनिमल्स आर केप्ट, बर्ड्स आर केप्ट एंड वी गो फॉर विजिटिंग देम, जू। जिप, जीरो, सो जेड अल्फाबेट की भी दो साउंड है ज एंड ज। सो इन इंग्लिश देयर आर 26 अल्फाबेट, 26 लेटर्स आर देयर एंड देयर आर 44 साउंड्स। बट अभी हम लोग को आज का जो ये वीडियो है, मुझे पूरी उम्मीद है कि अब आपकी काफ़ी हद तक जो समस्या है प्रोनंसिएशन को लेके, स्पेलिंग्स को लेके, उसमें आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। एंड केवल इतने से ही आपको हेल्प नहीं मिलेगा, ज़्यादा ज़रूरी है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इंग्लिश सब्जेक्ट को आप पढ़ो। आप न्यूज़पेपर पढ़िए, आप स्टोरी बुक्स पढ़िए, आप मैगजीन पढ़िए। जितना ज़्यादा आप इंग्लिश को पढ़ेंगे और जितना ज़्यादा आप सुनेंगे उतना ज़्यादा ही हमें वर्ड्स का करेक्ट प्रोनंसिएशन के बारे में पता चलेगा। और भी आप लोगों की कोई भी समस्या है, आप लोग जो मेरी वीडियोस देखते हैं और आप ये मैटर जो भी है समझते हैं और अब जो भी प्रॉब्लम्स आप लोग मुझे लिखते हैं बच्चों, मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि आपके प्रॉब्लम्स को मैं सॉल्व करती हूँ। और मुझे उम्मीद है कि मेरी जो ये कोशिश है ये रंग ला रही है और भविष्य में ये और भी ज़्यादा अच्छा रंग लेके आएगी। धन्यवाद।